मदन जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। मदन जी हर शख्स को दीवाना बना देता है कि मदन जी हर शख्स को दीवाना बना देता है, जन्नत की सैर करा देता है। दिल के मरीज हो तो कर लो मोहब्बत, हर दिल का धड़कन सिखा देता है इश्क। आई लव यू मदन जी।